हेलो फ्रेंड्स, नॉलेज मीडिया चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर में इसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। क्योंकि फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है और आपके रिस्पॉन्सेस से पता चलता जा रहा है कि ये एक अकेला चैनल है जो आपको सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक और इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्रोवाइड करता है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं होल्डिंग कंपनी की और सब्सिडियरी कंपनी की। फ्रेंड्स, होल्डिंग कंपनी का मतलब होता है ऐसी एक पेरेंट कंपनी, एक मेन कंपनी, एक बड़ी कंपनी जो अपने अंडर में कई सारी छोटी छोटी कंपनियों को इंक्लूड करे होती है, जिनको हम नाम देते हैं सब्सिडियरी कंपनी। सो होल्डिंग कंपनी मीन्स ए पेरेंट कंपनी और ए बिग कंपनी और ए क्वाइट ए बिग कंपनी दैट होल्ड्स द कंट्रोल ओवर द सब्सिडियरी कंपनी। सो बेसिकली फ्रेंड्स, इन कंपनीज एक्ट 2013 हम होल्डिंग कंपनी को ऐसे ही डिफाइन करते हैं, एक पेरेंट कंपनी, एक बड़ी कंपनी या एक ऐसी कंपनी जो अपने अंडर में कई स्मॉल कंपनीज को कंट्रोल करती है। और फिर हम आते हैं सब्सिडियरी कंपनी। तो सब्सिडियरी कंपनी हैज बीन डिफाइंड इन कंपनीज एक्ट 2013 दैट एज पर सेक्शन 2 सब क्लॉज 87 सब्सिडियरी कंपनी इज ए कंपनी in which the holding company has the composition of the board of directors and it exercises or controls more than one half, that is more than 50% of the total voting power either at its own or together with one or more of its subsidiary companies. So friends, holding company means one big company and subsidiary company means the company in which this holding company has control over the composition of board of directors. Control होने का मतलब ये होता है कि holding company has the power कि वो सभी board of directors को change कर सकती है, सभी को remove कर सकती है या किसी भी board of director की appointment कर सकती है. So हमारी subsidiary होने का सबसे पहला characteristic है that the composition of board of director is controlled by holding company and then this holding company should has or should control more than one half, that is more than 50%, that is 51% of the total voting power. Or total voting power wo khud bhi own kar sakti hai ya apni dusri subsidiaries ki collection se bhi wo kisi aur subsidiary par control kar sakti hai. Thus, we can conclude that as per Section 2, Subclause 87, subsidiary company is one in which the holding company controls the composition of the board of directors and exercises or controls more than one half of the total voting power either at its own or together with one or more of its subsidiary company. Dekhiye friends, maan lijiye ki B Limited is the subsidiary of A Limited and C Limited is the subsidiary of B Limited. So friends, dekhiyega ki ye C Limited apne aap A Limited ke subsidiary ban jati hai. Kehne ka matlab ye hai ki agar ek holding company hai aur uske niche ek subsidiary company hai, us subsidiary company ki ek aur subsidiary company hai, to that third subsidiary company automatically becomes the subsidiary of that holding company which was controlling the shares and the board of directors of that another subsidiary company. Then further friends, as per rule 2 sub clause 1 of the company's restriction on number of layers rules 2017, no company other than a company belonging to a class specified in rule 2 sub clause 2 shall have more than 2 layers of subsidiaries. Friends, pehle aisa hota tha कि इन्वेस्टमेंट कंपनी स्पेसिफिकली पैसे को रूटिंग करने के लिए पहले एक सब्सिडियरी बनाई, फिर उसके नीचे एक सब्सिडियरी बनाई, फिर उसके नीचे एक सब्सिडियरी बनाई और इस तरीके से मनी की रूटिंग होती रहती थी और मनी का एक्सचेंज होता रहता था और गवर्नमेंट को बिल्कुल पता ही नहीं चलता था कि कौन किसको मनी दे रहा है. तो इसीलिए रूल
21 ने कंपनीज रिस्ट्रिक्शन ऑन नंबर ऑफ लेयर्स रूल 2017 के अंडर में अब ये रिस्ट्रिक्ट कर दिया है कि इफ इट इज ओनली द चेंजिंग ऑफ मनी देन यू कैन नॉट हैव मोर देन टू लेयर्स फर्स्ट लेयर एंड सेकेंड लेयर दैट इज अगर होल्डिंग कंपनी इज ए लिमिटेड दिस इज होल्डिंग कंपनी सो ये अपने नीचे बी लिमिटेड और सी लिमिटेड तक ही जा सकती है दैट इज देयर कैन बी ओनली थ्री कंपनीज दैट इज टू लेयर्स विद वन होल्डिंग कंपनी हाँ लेकिन अगर सब्सिडियरी कंपनीज डील विद मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और ट्रेडिंग सेक्टर दैट मीन्स कुछ काम कर रही है कि अगर सिर्फ पैसे की रूटिंग नहीं कर रही है जस्ट लाइक इन्वेस्टमेंट कंपनीज वो लोग कुछ काम कर रही है किसी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लगी हुई है किसी ट्रेडिंग सेक्टर में लगी हुई है जैसे मान लीजिए टाटा ग्रुप उसके नीचे टाटा सन्स है उसके नीचे TCS है उसके नीचे और अदर इंडस्ट्रीज है तो अगर वो सब अलग अलग उसमें लगी हुई है तो देन देयर कैन बी मोर देन टू लेयर्स दैट इज फर्स्ट लेयर ऑफ सब्सिडियरी कंपनी सेकेंड लेयर ऑफ सब्सिडियरी कंपनी एंड देन थर्ड लेयर ऑफ सब्सिडियरी कंपनी लेकिन अगर सिर्फ पैसे की रूटिंग है तो एज पर कंपनीज एक्ट 2013 देयर कैन नॉट बी मोर देन टू लेयर्स ऑफ सब्सिडियरी कंपनी और अगर एक सब्सिडियरी कंपनी किसी होल्डिंग कंपनी की सब्सिडियरी है और वो किसी और की होल्डिंग कंपनी है तो दैट सब्सिडियरी ऑटोमेटिकली बिकम्स द सब्सिडियरी ऑफ दिस होल्डिंग कंपनी So friends, now we move on to the exception of this restriction on number of layers rule 2017 that this exception is holds for banking companies, non-banking financial companies, insurance companies and government companies. That is, in case of banking company, non-banking financial companies, insurance companies and government companies, There can be more than two layers. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि अगर कंपनी कोई मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में लगी हुई है या किसी ऑपरेशनल साइड में लगी हुई है या ट्रेडिंग कर रही है या कुछ भी और काम कर रही है एक्सेप्ट रूटिंग ऑफ मनी देयर वी कैन हैव मोर देन टू लेयर्स ऑफ सब्सिडियरी कंपनीज दैट इज फर्स्ट लेयर ऑफ कंपनी सेकेंड लेयर ऑफ कंपनी एंड थर्ड लेयर ऑफ कंपनी दैट इज वी कैन से दैट दिस रूल A company's restriction number of layers rules 2017 has exception that there can be more than two layers of company in case of banking company, non-banking financial companies, insurance companies and government companies. Friends, further we see that holding company can hold shares in subsidiary company but subsidiary cannot hold shares in holding company. That is, we have A limited. This A limited can hold shares in B limited and C limited. But this B limited and C limited cannot hold shares in A limited. कि होल्डिंग कंपनी तो सब्सिडियरी कंपनी के शेयर्स खरीद सकती है उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के कॉम्पोजिशन को अफेक्ट कर सकती है और उसके शेयर्स को कंट्रोल कर सकती है लेकिन सब्सिडियरी कंपनी इनके शेयर्स को इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को कंट्रोल नहीं कर सकती है लेकिन इस रूल की भी कुछ एक्सेप्शंस हैं कि अगर सब्सिडियरी कंपनी को होल्डिंग कंपनी के शेयर्स किसी विरासत में मिले हैं कि पहले से ही उस सब्सिडियरी कंपनी को उस होल्डिंग कंपनी के शेयर्स एज डिजीज पर्सन की वजह से या किसी हेरिडिटी की वजह से या किसी भी कारण से मिल गए थे या जब वो कंपनी होल्डिंग कंपनी की सब्सिडियरी कंपनी नहीं थी तब उस कंपनी ने उस होल्डिंग कंपनी के शेयर्स को खरीदा था फॉर एग्जाम्पल देर आर टू कंपनीज ए लिमिटेड एंड बी लिमिटेड दोनों अपनी अपनी इंडिपेंडेंट कंपनी थी बी लिमिटेड ने कुछ शेयर्स ए लिमिटेड के खरीद रखे थे और बाद में ए लिमिटेड ने पूरी बी लिमिटेड को खरीद लिया और बी लिमिटेड उसकी सब्सिडियरी बन गई सो फ्रेंड्स उस केस में सब्सिडियरी कंपनी कैन होल्ड शेयर्स इन होल्डिंग कंपनी Otherwise, the general rule is that subsidiary company cannot purchase shares of holding company. हाँ लेकिन अगर subsidiary company को कोई विरासत में मिले हो या subsidiary company trustee की form में holding company के shares ले रखे हो या subsidiary company बनने से पहले उसने holding company के shares खरीद रखे थे
उन केसेस में सब्सिडियरी कंपनी होल्डिंग कंपनी के शेयर खरीद सकती है, अदरवाइज सब्सिडियरी कंपनी होल्डिंग कंपनी के शेयर्स को परचेज नहीं कर सकती या उनमें इन्वेस्ट नहीं कर सकती। तो फ्रेंड्स, हमने देखा कि अगर किसी कंपनी के मोर देन 51% शेयर किसी दूसरी कंपनी ने खरीद रखे हैं, तो जिस कंपनी ने उसके 51 शेयर्स खरीद रखे हैं वो होल्डिंग कंपनी कहलाएगी, और जिस कंपनी के 51% खरीदे गए हैं वो सब्सिडियरी कंपनी कहलाएगी। लेकिन इसी होल्डिंग सब्सिडियरी की कड़ी में हमारे पास एक और टाइप की कंपनी है, दैट इज एसोसिएट कंपनी। कि अगर कोई कंपनी, दैट इज होल्डिंग कंपनी, किसी दूसरी कंपनी के ऊपर सब्सटेंशियल इन्फ्लुएंस करती है, दैट इज 20% शेयर होल्डिंग्स का कंट्रोल रखती है और उसके ऊपर अपना मेजर कंट्रोल एक्सर्ट करती है, इन्फ्लुएंस एक्सर्ट करती है, तो ये कंपनी बन जाएगी एसोसिएट कंपनी। इसी को हम एक और दूसरे नाम से कहते हैं, जॉइंट वेंचर। तो हम कह सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कि अगर ये ए लिमिटेड बी लिमिटेड की 20% से ज्यादा की शेयर होल्डिंग ओन करती है, अप टू 51%, तो ए लिमिटेड की ये बी लिमिटेड बन जाएगी एसोसिएट कंपनी। लेकिन अगर ए लिमिटेड बी लिमिटेड के मोर देन 51% शेयर परचेज करती है तो ए लिमिटेड होल्डिंग कंपनी होगी और बी लिमिटेड उसकी सब्सिडियरी कंपनी होगी। सो फ्रेंड्स, हमने देखा कि होल्डिंग कंपनी एक पेरेंट कंपनी होती है और जब वो दूसरी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के कंपोजिशन को कंट्रोल करती है और इस तरीके से कंट्रोल करती है कि वो उसको रिमूव कर सकती है, चेंज कर सकती है, नए लगा सकती है, और इसी के साथ साथ वो मोर देन 51% शेयर होल्डिंग को कंट्रोल करती है, तो उस कंपनी को हम सब्सिडियरी कंपनी कहते हैं। सब्सिडियरी कंपनी अपनी होल्डिंग कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट या परचेज नहीं कर सकती है। किसी भी होल्डिंग कंपनी के लिए, स्पेशली इन केस ऑफ इन्वेस्टमेंट कंपनीज या जहां पर मनी की रूटिंग है, सिर्फ टू लेयर्स की सब्सिडियरी कंपनीज हो सकती है। अदरवाइज कुछ केसेस में मोर देन टू लेयर्स की सब्सिडियरी भी हो सकती है। लेकिन अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी के मोर देन 20% शेयर होल्डर होल्डिंग्स को कंट्रोल करती है और उसके ऊपर अपना इन्फ्लुएंस एक्सर्ट करती है, तो वो कंपनी उस कंपनी की एसोसिएट कंपनी बन जाती है। और अगर शेयर होल्डिंग्स पर कंट्रोल 20% टू 51% है तो रिलेशनशिप होल्डिंग और एसोसिएट कंपनी की होगी। लेकिन अगर शेयर होल्डिंग्स पे कंट्रोल मोर देन 51% का है तो रिलेशनशिप होल्डिंग और सब्सिडियरी कंपनी की होगी। एसोसिएट कंपनी के केस में जॉइंट वेंचर का भी रिलेशनशिप होता है, दैट इज दोनों मिलकर भी काम कर सकती है। सो फ्रेंड्स, आई होप के वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।